سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم قرآن پاک میں جن سورتوں کو زیادہ سے زیادہ تلاوت کرتے ہیں وہ سورتوں میں سورہ یاسین بھی ایک ایسی سورت ہے جس کو دیندار لوگ سمجھدار لوگ روزانہ صبح و شام تلاوت کرتے ہیں اور کچھ لوگ سکرات کی حالت میں روح آسانی سے نکلنے کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہیں بعض لوگوں نے مرحوم پر پڑھ کر بخشنے کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہیں گویا مرحومین کی صورت سورہ یاسین کو لوگوں نے بنا لیا اس طرح مختلف قسم سے سورہ یاسین کی تلاوت ہوتی ہے سورہ یاسین آخر یہ کیسی سورہ ہے کس لیے اس سورت کی تلاوت بار بار کی جاتی ہے مختلف مواقع پر کی جاتی ہیں وجوہ تلاوت کیا ہے مقصد تلاوت کیا ہے اگر یہ دیکھا جائے تو یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ یاسین قلب قرآن ہونے کی حیثیت سے قرآن کا دل ہونے کی حیثیت سے اپنے اندر کچھ قیمتی مضامین کا یاسین سنگم ہے مرکز ہے اور مجموعہ ہے اب اس کے مختلف قسم کے معانی لوگوں نے بیان کیا لیکن لغت بنی طی ایک لغت ہے جس کے مطابق تلاوت کلام پاک بھی کی جاتی ہے تلاوت سات انداز میں کی جاتی ہے انزل القرآن علی سبعۃ احرف قرآن کو سات نہج میں سات انداز میں سات لائنز میں اللہ نے قرآن کو نازل کیا ہے وجہ کیا ہے علماء فرماتے ہیں قبائل عرب یہ سات مشہور اصولی قبائل ہیں ایک ہوتے ہیں فروعی قبائل ایک ہوتے ہیں اصولی قبائل اصولی قبائل ان قبیلوں کو کہا جاتا ہے جن قبائل کا مکمل طور پر ایک اصول ہوتا ہے طریقہ ہوتا ہے نہج ہوتا ہے مزاج ہوتا ہے اور وہ اس کے اندر بہت سارے فروع ہوتے ہیں جیسے بنی اسرائیل میں 12 قبیلے اصولی قبیلے تھے بنی اسرائیل میں 12 قبیلے اصولی قبیلے تھے جس کی وجہ سے فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَ عَشَرَتْ عَيْنَا قَدْ عَلِمَ كُلُّ اُنَاسِ مَشْرَبَهُمْ قرآن جس کو کہتا ہے کہ جس وقت قبیلے کو جانے کا نمبر آیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی مارا دریائے نیل میں تو 12 راستے کھل گئے تاکہ 12 قبیلے الگ الگ اپنے اپنے راستے پر چلے عموماً یہ 12 قبیلوں کے درمیان آپس میں مسابقہ ہوتا تھا ہم پہلے جائیں گے تم پہلے جائیں گے ارے عقل مند لوگ اس وقت دریا پار کرنا ہے ہم پہلے تم پہلے میں تم لوگ سب ڈوب نہ جاؤ اس لیے اللہ نے یہ لڑائی کا قصہ ہی ختم کر دیا 12 راستے بنا کر سب اپنے اپنے راستے پر نکلو سب اپنے اپنے راستے پر جلدی چلو تاکہ تم جلدی سے پار ہو جاؤ اسی طرح پانی پینے کا نمبر آیا تو
तो वद्रिब असा कल हजर, पत्थर पर मारा हजरत मूसा अलैहि सलातु वसलाम ने तो 12 चश्मे फूटे। तो और उसमें से क्या किया लोगों ने, उन 12 जो झर्रे निकले उसमें से 12 कबीले पानी पी लिए। तो इस तरह अरब के बुनियादी एतबार से 7 कबाइल हैं, और उसको ज़रा उसा दिया जाए तो 12 कबाइल बन जाती हैं। अलगर्ज मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि उन 7 कबीलों के ज़ुबानों में थोड़ा थोड़ा फ़र्क है, कहीं ऐसा ना हो कि उन कबाइल वाले जैसे लुगत कुरैश, ये अल्लाह के रसूल अलैहि सलातु वसलाम के कबीले की ज़ुबान है, उस ज़ुबान पर जो तिलावत हम लोग करते हैं वो लुगत कुरैश पर हम तिलावत करते हैं, जिसको इमाम हफ्स की किरात कहते हैं। उसके अलावा कूफी की किरात अलग है, आसिम की किरात अलग है, मुख्तलिफ़ अइम्मा की किरातें अलग हैं, जो अलग अलग कबीले के नहज पर वो अपनी किरात करते हैं। बाज़ लोगों की किरात में इबाला है, बाज़ लोगों की किरात में खींचना है, बाज़ लोगों की किरात में ज़बर की जगह पर ज़ेर है, बाज़ लोगों की किरात में ज़ेर के साथ या है, तो मुख्तलिफ़ किरातें मौजूद हैं। तो अलगर्ज उसमें ये किरात हैं लुगते बनी तय लुगते, और उसमें यासीन का माना है ए इंसान, यासीन का माना है ए इंसान। तो अल्लाह ताला कुरान पाक की कसम खा कर कहते हैं वल कुरआनिल हकीम, ए इंसान कुरान पाक की कसम है। वो भी कौन से कुरान पाक, कुरान के भी कई सिफतें हैं, कुरान मुबीन है, कुरान मजीद है, कुरान हकीम है, कुरान करीम है, मुख्तलिफ किस्म की सिफात हैं कुरान, अल कुरान हुवल फुरकान। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वल कुरआनिल हकीम, हिकमत वाला कुरान की पाक की कसम खा कर कहता हूँ। अब सवाल पैदा हुआ, जनाब हिकमत वाला कुरान की पाक की कसम क्यों अल्लाह ने खाई यासीन में? तो ये बताना मकसूद है, आगे जो जुमला बयान किया जा रहा है वो हकीमाना जुमला है, उसे ज़रा संजीदगी के साथ समझना होगा। वो संजीदगी के साथ समझने वाला जुमला क्या है, अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नका लमिनल मुरसलीन। अरे ये जो इन्नका है नी, बेशक तू चाहे मर्द हो या औरत, दोनों से कुरान कहता है, बेशक तू, भाई पंखे बंद कर दो, बेशक तू यानी सब के सब, तुम जितने भी हो, तुम्हारे तुमसे खिताब करते हुए कहा जा रहा है ये बेशक तू, तू कौन है, लमिनल मुरसलीन, तो अल्लाह के तरफ से नुमाइंदा है, पैगंबर है। पैगंबर के माने क्या, पैगाम पहुंचाने वाला, अल्लाह के तरफ से नुमाइंदा, अल्लाह की बातों को बंदों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी तेरी। ये कहे रसूलों से कहा गया इन्नका लमिनल मुरसलीन, यानी ख़ुद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को लोगों ने कहा लस्त मुरसला लस्त मुरसला लस्त मुरसला, क्या मतलब आप रसूल नहीं हैं, नऊज़ बिल्ला, हुजूर से कहा लोग मक्के वालों ने। क्यों कहा, इसलिए कहा रसूल होते तो चट्टान से ऊँट को निकालते साले अलैहिस्सलाम की तरह, रसूल होते तो आप बैज़ा यानी बगल में हाथ डालते निकालते और आपका हाथ चमकता मूसा अलैहिस्सलाम की तरह, रसूल होते लाठी डालते सांप बन जाता मूसा अलैहिस्सलाम की तरह, रसूल होते कश्ती बना देते कश्ती नूह की तरह, रसूल होते आपकी बद्दुआ पर अल्लाह हलाक कर देता लूत की तरह, लूत अलैहिस्सलाम की बद्दुआ पर फजअलना आलियहा साफिलहा, अल्लाह ने नीचे की ज़मीन को ऊपर ले गया और ऊपर से ले जाकर उल्टा दिया, चौथे आसमान के फरिश्तों ने ज़मीन वालों की आवाज़ सुनी,
तो इतना बाज़ लोगों ने क्या कहा, आसमान दुनिया तक अल्लाह लेकर गए और पलटा दिया। आज भी वो जगह डेड सी के नाम से दुनिया याद करती है, उर्दुन की जॉर्डन में क्या है उसका नाम, डेड सी। मैं हमेशा एक बात कहा करता हूँ, जितने कंकर उतने शंकर वालों से, कहता भाई हमारा कुरान है आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कुरान पाक में जिक्र है, जितना जिक्र कुरान में है सबकी हिस्टोरिकल प्लेसेस पूरी दुनिया में है कि नहीं है। अरे आदम अलैहिस्सलाम उतरे तो उनका कदम मौजूद है कहाँ, श्रीलंका में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में बहुत सारी निशानियाँ अरब में मौजूद हैं, हर चीज़। बहुत मूसा अलैहिस्सलाम है, निशानी मौजूद है। ईसा अलैहिस्सलाम है, निशानी मौजूद है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, निशानी मौजूद है। लूत अलैहिस्सलाम है, निशानी मौजूद है। हर चीज़ की निशानी कहाँ मौजूद है, पूरी दुनिया आप फिर लें, जो कुरान कहता है शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में निशानी मौजूद है, सब जगह पे ले जाकर आपको बताया जा सकता है ये फ़लाँ नबी की निशानी, ये फ़लाँ नबी की निशानी, ये फ़लाँ नबी की निशानी, ये फ़लाँ नबी की निशानी। तुम लोग जितने नाम ले रहे हो ये की एक निशानी बता दो, बता सकते हैं? क्यों भाई नहीं बता सकते, रही तो ना बताने के वास्ते। एक है क्रिएटर की क्रिएटेड, दरवाज़ा खोलो, एक है क्रिएटर की क्रिएटेड, एक है क्रिएटेड्स की क्रिएटेड, दोनों में फ़र्क है कि नहीं? एक है मखलूक की मखलूकात, एक है खालिक के मखलूकात, दोनों में फ़र्क नहीं है। तो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, अल्लाह ताला फरमाते हैं, देखो भाई जो अल्लाह की निशानियाँ पैगंबर सुनाया करते थे, अल्लाह का पैगाम पैगंबर जो सुनाया करते थे, वो काम तुम सबको करना है। बाज़ लोग पूछते नहीं दावत के काम के सिलसिले में, क्या सब जन ने करना है, क्या ज़रूरी क्या हो करना, कैसा करना? हर एक अपने बस में जितना है उतना करना। हर एक का आलम अलग अलग है, सब जने आलम ही नहीं। उलमा का दायरा बहुत बड़ा, मैं भी आलिम, मेरा दायरा भी बड़ा, तेरा दायरा तेरी गली छे, तेरा आलम तेरी गली, तेरा आलम तेरा महल्ला, तेरा आलम तेरा हल्का, तेरा आलम तेरा गांव। क्यों? तुझे सर्टिफिकेट जो दी गई है वो लिमिटेड दी गई है, तेरा लाइसेंस को लोकल लाइसेंस। उलमा को जो लाइसेंस देगा कौन सा लाइसेंस, वो आलिम मिले इंटरनेशनल लाइसेंस। हमें इन लोग हाफिज़ा ही, इन हाफिज़ होने के लिए जहां भी दुनिया में चले जाए, इन हाफिज़ होने के लिए सनद की ज़रूरत नहीं, इनका हिफ्ज काफ़ी है। हम आलिम हैं तो उलमा को अपना इल्म बताने के लिए सनद की ज़रूरत नहीं, उनकी वजाहत काफ़ी है, उनकी तशरी काफ़ी है, उनका इल्म काफ़ी है, उनकी महारत और उनकी सलाहियत काफ़ी है, उसके लिए सर्टिफिकेट दिखाने की ज़रूरत नहीं है। बातचीत से आप समझ जाएंगे कि ये इनके अंदर इल्म है कि नहीं है, फहम है कि नहीं है, तदब्बुर है कि नहीं है, तफक्कुर है कि नहीं है। लेकिन दुनिया के अतबार से अजीब उसूल बनाए, यहाँ की लाइसेंस बाहर मुल्कों में नहीं चलती, वहाँ शराफत से अभी मैं कार चलाते हैं जनाब, वो सब अपनी जगह पर। यहाँ की लाइसेंस की जब तक आपको इजाज़त नहीं मिलेगी, कार में बैठने की भी इजाज़त नहीं है, पीछे बैठ सकती हैं, ड्राइविंग सीट पर नहीं बैठ सकते, वो बहुत सारे उसूल है कि नहीं है। मुल्कों पे आप चले जाइए, यहाँ का डॉक्टर वहाँ इंजेक्शन नहीं दे सकता, मुल्कों में चले जाइए यहाँ का इंजीनियर वहाँ पर काम नहीं कर सकता, मुल्कों में चले जाइए यहाँ का माहिर वहाँ का अगर एजाजी मेहमान हो तब कुछ बोल सकता है। अगर आप खुद जाकर काम करना चाहते हैं तो वहाँ की तस्दीक की, यहाँ तक कि आप ऑस्ट्रेलिया चले जाओ, प्लम्बर के लिए मुस्तकिल वहाँ पर एक डिग्री पढ़नी होती है, मुस्तकिल डिप्लोमा करना पड़ता है, किसके लिए, प्लम्बिंग के लिए। मैं भी प्लम्बर यहाँ भी आपको फिरा तो बोलो फिरा नहीं, पहले पढ़ लेको सर्टिफिकेट ले लो, आबाद में फिराता कहते बोलेंगे, है ना भाई। तो अर्ज़ करने का मंशा क्या, इनका दीनी तालीम के लिए आपको किसी सनद की ज़रूरत नहीं, फिक्र की ज़रूरत है। इनका तू लमिनल मुरसलीन, अल्लाह का फरिश्तादा है, पैगंबर है। फरमाया क्या करना, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक
खुद को भी चलाना है, अपने मुतालिकीन को भी चलाना है। जैसे मौलाना इनाम साहब रहमत अल्लाह फरमाया करते थे, 100% खुद अपने आप को दीन पर चलाना और पूरी उम्मत को चलाने की मेहनत करना, यह है इन्नकल मिनल मुरसली। इसीलिए रोज़ाना सुबह को पढ़ने को कहा जाता, तुम्हें तिजारत को जारी मुरसल बनकर जाओ, ऑफिस को जारी मुरसल बनकर जाओ, ड्यूटी को जारी मुरसल बनकर जाओ, एम्प्लॉय बन को जारी मुरसल बन को जाओ, ऑफिसर बन को जारी मुरसल बनकर जाओ। नमाज का वक्त हो गया, सब खड़मोता एक जगह पर ही, तुम्हें क्या करना, वजू कर ले को नमाज पढ़ना। जैसे बच्चा एक ऑस्ट्रेलिया स्कूल में 900 पूरे क्रिश्चियन बच्चों में अकेला मुसलमान, उसकी नमाज 6 टीचर्स को मुसलमान बना दी। कितने टीचर्स को भाई? 6 टीचर्स। पाबंदी से नमाज, पाबंदी से नमाज। नियत करेंगे इंशाल्लाह, हमारे औरतें भी निकाह में गए तो नमाजान छुट्टी, मैयता में गए तो इनो मैयता हो जाती, इनके नमाजान छुट्टी, मैया आरा शादी को गए तो इनो आरासा हो जाती, मैयता हो गए तो इनो मैयता हो जाती। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। शादी अरे बर्बादी का सबब बन जाता है। हम दीनदार खवातीन, क्या शादी में नमाज पढ़ना मना है क्या? क्यों भाई? यहाँ स्टार शादी महल में एक अल्लाह की बंदी ईमान वाली दाइया मुअल्लिमा जब गई तो वो अपने साथ फजाइल आमाल लेकर गई, नमाज की फजीलत पढ़ी, नमाज छोड़ने की वईद पढ़ी, 400 औरतों को नमाज पढ़ाया उसने शादी महल में। ये होनी चाहिए हमारी औरतें। हमारे औरतें गिरगुटा रंग बदले सका, रंगा बदल बदल को बदल, क्या जिए बदल गए होगा फिर साफ, जहाँ चिकना वहाँ झुकना, पीला देखा पिसल गया, उजला देखा उछल गया, ऐसा नहीं बल्कि कैसा होना चाहिए? इन्नका लमिनल मुरसलीन। क्या होना चाहिए बोलो भाई? मुरसल बनकर जहाँ भी जाएं हम अपना रंग से सबको रंगा कर रहेंगे। मैयत में जाओ, मैं यूँ कहता हूँ भाई, सबको अमल में लगाओ, सबसे कहो खुलुल्लाह पढ़ो भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, यासीन शरीफ पढ़ो, ये रोने का टाइम क्या, सब कौन तुम्हें जना को तुम्हें कह रो रही, दिमाग ख़राब हो गया, उन्हें आई उन्हें पहली बार रो रही, तुम्हें 26वां बार कहीं को रो रही, उसको तुम्हें 28वां बार कहीं को रो रही, तुम्हें 32वां बार कहीं को रो रही। और औरतें की कारगुजारियाँ भी अजीब अजीब, उन्हें रोई क्या, कारगुजारियाँ उन्हें रोई क्या, रोई को तो बहुत गम है, नहीं रोई को तो क्या भी उसे गमिश नहीं। तो इसके वास्ते एक्टिंग रोना भी, MGR जिस वक्त मरा 3000 रोने वालियों को बुलाया गया, कितने ये कम से कम मैं बोल रहा हूँ सुनिए, कितने हज़ार वो ट्रेंड ही उन्हों ऐसा लुड़क लुड़क को रोती हैं, ऐसा लुड़क लुड़क को रोती हैं, वो लुड़क को रोने के वास्ते उनको फीस, रोने के वास्ते फीस। तो जितने भी मिनिस्टर मरते उनको तो कौन भी रोता नहीं, तो रोने वालियों को बुलाकर उनके सामने क्या कराया जाता है, रुलाया जाता है। तो हमारे नबी अलैहिस्सलाम रोना नहीं सिखाए, अल्लाह के फैसले पर राज़ी होना सिखाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ो और अल्लाह के फैसले पर क्या हो जाओ, राज़ी हो जाओ भाई, ऐ अल्लाह तेरी अमानत थी, तूने अपनी अमानत अपने पास बुला ली, बस इतना ही हमें कहना है। रोना आ रहा है तो रोना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से भी आंसू निकले, पूछा अल्लाह के रसूल आपके आंखों से आंसू, फरमाया ये आकर रहमत के आंसू हैं। कौन से आंसू हैं भाई? रहमत के आंसू हैं। इन्ना बिफिराक या इब्राहिम लमहजूनी, आपने फरमाया इब्राहिम बेटा तेरे जुदाईगी पर हम सब गमगीन हैं। आप रोए तो रोना, चीखना चिल्लाना गिरेबान पाड़ लेना, अल्लाह को मेरा बच्चा क्या मिले सो, अल्लाह को मेरे शोहर क्या मिले सो, अल्लाह को इनोच क्या मिले सो, अल्लाह को नोच क्या मिले, ये सब क्या कुफ्रिया बातें। तो हम जहाँ भी जाएंगे खुशी में हो या गम में इंशाल्लाह नुमाइंदे बनकर रहेंगे। इसके लिए सुबह सुबह क्या पढ़ने को कहा जाता है? यासीन शरीफ। अगर नुमाइंदे बन गए तो क्या है? अला सिरात मुस्तकीम, यानी जो सिरात मुस्तकीम का हम रोज़ाना अल्लाह से हर नमाज में भाई, हम लोग जो पढ़ते ना तरावी, तरावी जो पढ़ते हैं, देखो कुरान अलग है सूरह फातिहा अलग है,
बाज़ उलमा की राय क्या, क़ुरान अलग सूरह फातिहा अलग। क्या मतलब? फरमाया उलमा इकराम ने कि अल्लाह के रसूल की हदीस है, उतीतु सबअन मिनल मसानी वल क़ुरान अल अज़ीम, अल्लाह ने मुझे 7 आयतें ऐसी अता फरमाई जो दोहरा दोहरा कर पढ़ी जाने वाली है। वो कौन सी सूरत है? सूरह फातिहा। सबअन मिनल मसानी का तो सूरह फातिहा, 7 आयतें दोहरा दोहरा कर पढ़ी जाने वाली, वल क़ुरान अल अज़ीम, और अल्लाह ने मुझे कुरान भी अता फरमाया। तो क्या पता चला? हर रकात में सूरह फातिहा तो हर हाल में आपको पढ़ना है, उसके साथ कुरान पढ़ना। अब सवाल पैदा हुआ भी ये सूरह फातिहा क्या कुरान नहीं है? उलमा फरमाते हैं सूरह फातिहा कुरान पाक का मतन है। मतन के माने क्या? यानी कुरान का उन्वान, पूरा कुरान सूरह फातिहा की तशरीह, सूरह फातिहा की वजाहत, सूरह फातिहा की मुकम्मल तौर पर तौजीहात हैं। सूरह फातिहा में अल्लाह क्या बताना चाहते हैं उसे अलिफ लाम मीम से लेकर वन नास तक बयान किया गया। 7 मंजिलें हर एक आयत की तशरीह है। तो अब हमने सूरह फातिहा में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम मांगी तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अला सिराति मुस्तकीम, तुमने जो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम मांगा था वही हमने सिरातल मुस्तकीम अता किया। किसकी शक्ल में? किसकी शक्ल में? फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिरातल मुस्तकीम बनकर हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए। उनके ज़िंदगी को नमूना बनाकर इंशाल्लाह गुजारेंगे तो हमारी ज़िंदगी भी इंशाल्लाह क्या बनेगी? सिरातल मुस्तकीम वाली बनेगी। अल्लाह ताला हमें सरीक को, मर्दों को भी औरतों को भी अमल की तौफीक अता फरमाए।